हेलो एवरीवन। तो आज के दिन की शुरुआत होती है बहुत तेज़ बारिश से और मेरे दिन की शुरुआत होती है गर्म पानी से। फ्रेशन अप होके, ब्रश करके, नहाकर, राधा रमन जी का आशीर्वाद लेकर मैं जोड़ती हूँ अपने आप को अध्यात्म से, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और सुबह-सुबह एक अलग ही शांति मिलती है। देन उसके बाद मैं अपना दिनचर्या लिखती हूँ, बारिश रुकने का वेट करती हूँ, गणेश भगवान जी का आशीर्वाद लेकर निकल जाती हूँ आज की ट्रैक सेशन के लिए। बाहर जाती हूँ तो देखती हूँ कई जगह बारिश होती है और कई जगह तो बारिश हुई नहीं होती है, लेकिन ट्रैक पहुँचते ही वापस बहुत ज़्यादा बारिश आने लगी। देन हमने थोड़ी देर वेट किया, इस गाड़ी में बैठ के थोड़ा-सा एन्जॉय किया। बारिश रुकने पर हम निकल गए ट्रैक की तरफ। ट्रैक आज बहुत ज़्यादा गीला था, बारिश के कारण आज काफ़ी लोग नहीं आए थे। देन इनके साथ मैंने किया वार्म अप और अपनी बॉडी की थोड़ी एक्टिव। देन मैंने इनको करवाया सेशन के बाद हमने किया थोड़ा बहुत फ़ोटोग्राफ़ी। देन सेशन रैप अप करके जाते वक़्त हमने थोड़ा-सा प्राकृतिक के साथ एन्जॉय किया। सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग।